हेलो एवरीवन, वेलकम टू लैब डेटा रिकवरी। देखिए हमारे पास एक 2 TB रोजवुड की ड्राइव आई थी। कस्टमर का प्रॉब्लम था, डिटेक्शन नहीं था एंड इसमें बीप साउंड आ रहा था। देन हम लोग क्लीन रूम लैब में ओपन करे। ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं इसका हेड स्टक था। तो देखिए इसका स्पेशल टूल आता है हेड रिलीज का। तो देखिए अगर स्पेशल टूल से अगर आप रिलीज नहीं करेंगे तो डैमेज हो सकता है फ्लैटर। देन इसका देखिए आप देख सकते हैं इसका टॉप प्लेटर पे स्क्रैचेस भी थे। स्क्रैच रहने की वजह से हेड स्टक हो गया है। तो देखिए अगर कभी भी आपको ऐसा क्लिकिंग साउंड आ रहा है तो आप लोग उसको पावर मत दीजिए। पावर देंगे तो देखिए स्क्रैच पड़ के हेड स्टक हो गया, ऐसा स्क्रैच पड़ जाएगा। तो देखिए आपको कभी भी ऐसा प्रॉब्लम आया, डेटा डिटेक्शन नहीं कर रहा है, क्लिकिंग साउंड आ रहा है, तो आप लोग लाइव डेटा रिकवरी विजिट करिए। हमारे पास 25 ईयर्स प्लस एक्सपीरियंस इंजीनियर से वो लोग डायग्नोस करके आपको बताएंगे रिकवरी पॉसिबल है या नहीं है। तो आप देख सकते हैं ये रोजवुड 2 TB ड्राइव का इसका रिकवरी पॉसिबल नहीं है स्क्रैचेस रहने की वजह से। थैंक यू फॉर वॉचिंग लाइव गार्ड डेटा रिकवरी।